दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ एचपी का एक ऐसा कीबोर्ड जो 1000 रुपये के अंदर आने वाला एक बेस्ट कीबोर्ड देखने को मिलता है, जिसकी डिज़ाइन और स्टाइल इतनी अच्छी है कि ये टाइपिंग करने वालों के साथ साथ आपको भी ज़रूर से पसंद आएगी। सो इस वीडियो के अंदर हम कीबोर्ड और उसके फीचर्स के बारे में जानेंगे। लेट्स गेट स्टार्टेड। ये है हमारा HP 150 वायर्ड कीबोर्ड जो इस प्रकार से बॉक्स में आता है। बात करें इसके प्राइस की, प्रेजेंट टाइम में इसका प्राइस 630 रुपीज़ है। अब हम इस कीबोर्ड को अनबॉक्स करके देखते हैं कि इसमें क्या क्या दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस बॉक्स के अंदर हमें HP की तरफ से एक गाइड और साथ ही में 1 ईयर का वारंटी कार्ड भी मिलता है। इन सबको साइड में रखते हैं। ये रहा हमारा HP 150 वायर्ड कीबोर्ड। जो कि काफ़ी स्मूथलेस देखने को मिलता है। ये रही इस कीबोर्ड का USB सेटअप। इस कीबोर्ड की डिज़ाइन चिकलेट स्टाइल में दी गई है, जिसकी वजह से यह कीबोर्ड चिकना देखने को मिलता है। कीबोर्ड को आप अपने प्रकार से सही से सेट करके टाइपिंग करने में आपकी टाइपिंग को सटीक और कंफर्टेबल लगता है, जिसकी मदद से आप कीज़ को क्विकली एक्सेस कर सकते हो। इस कीबोर्ड में टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़बरदस्त मिलता है, क्योंकि इसमें कीज़ काफ़ी ज़्यादा उठी नहीं है, जिससे आपकी उंगलियों में भी दर्द नहीं होता। इस कीबोर्ड में ये फ़ीचर है कि इसमें आपके PC द्वारा यूज़ होने वाली कॉमन कंट्रोल कीज़ को फंक्शन के साथ मिलाकर 12 शॉर्टकट कीज़ कर दी गई हैं, जिसमें आप फंक्शन की के साथ इजीली कंट्रोल करके यूज़ कर सकते हैं, जिसमें म्यूज़िक, मूवीज़, वॉल्यूम, होम पेज, बुकमार्क एंड ईमेल भी शामिल है। इस कीबोर्ड में 3 LED इंडिकेटर्स दिए गए हैं, जिसमें एक नम लॉक की, दूसरी कैप्स लॉक की और तीसरी स्क्रॉल लॉक की के लिए है, जिसको आप यूज़ करके लॉक कर सकते हैं। इस कीबोर्ड में टाइपिंग करने में की का साउंड इस प्रकार से है। इस कीबोर्ड में प्लग इन टाइप USB-A है, जिसे आप अपने PC के साथ सेटअप करके तेज़ी से टाइपिंग द्वारा अपने PC से आसानी से कनेक्ट हो सकेंगे। ये कीबोर्ड आपकी नेचुरल पोजीशन को फिट में रखते हुए डिज़ाइन किया गया है, जिससे आपकी कलाइयों में किसी भी प्रकार का दर्द महसूस नहीं होगा और आप पूरे दिन अच्छा महसूस कर सकेंगे। तो दोस्तों, यह कीबोर्ड 1000 रुपये के बजट में मिलने वाला एक बेस्ट कीबोर्ड है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन सही लगी है। ऐसी और नई वीडियोज़ के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।